स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला का बड़ा बयान, जहां लापरवाही हुई है सरकार कार्रवाई करेगी, दोषियों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। अब घटना हो गई है तो कुछ नहीं कह सकते, ये हमें स्वीकार करना पड़ेगा। कोई भी दवाई सरकारी सप्लाई में नहीं है, ये बात भी स्वास्थ्य मंत्री ने कही है। इसमें कोई भी कसर दोषियों को या जहां कहीं भी कमी हुई है, लापरवाही हुई है, कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने में सरकार कोई भी संकोच नहीं करेगी। सर, 2 कफ सिरप और हैं जो अमानक पाए गए हैं, गुजरात की कंपनी है, उसको लेकर उसको भी बैन कर दिया। अब देखिए, ये घटना हो गई तो अभी तो मैं कुछ नहीं कहूंगा, हमें ये स्वीकार करना पड़ेगा। जहां तक सरकारी दवाइयों की सप्लाई का सवाल है, ये कोई भी दवाई हमारे गवर्नमेंट सप्लाई में नहीं। सरकार बहुत ही सख्त है इस मामले में, बहुत ही गंभीर घटना इसको मानती है और इसमें कोई भी कसर दोषियों को या जहां कहीं भी कमी हुई है, लापरवाही हुई है, कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने में सरकार कोई भी संकोच नहीं करेगी। सर, 2 कफ सिरप और हैं जो अमानक पाए गए हैं, गुजरात की कंपनी है, उसको लेकर उसको भी बैन कर दिया। अब देखिए, ये घटना हो गई तो अभी तो मैं कुछ नहीं कहूंगा, हमें ये स्वीकार करना पड़ेगा। जहां तक सरकारी दवाइयों की सप्लाई का सवाल है, ये कोई भी दवाई हमारे गवर्नमेंट सप्लाई में नहीं है और ये दवाई किस प्रकार से यहाँ पर आई है, उन सब की जांच हो रही है। जो इसमें संबंधित अथॉरिटीज़ हैं, उन्होंने इसको समय पे चेक क्यों नहीं किया, इन सब चीज़ों पर हम लोग बहुत गंभीरता से किस पर काम कर रहे हैं। कल जो एसोसिएशन ऑफ पीडियाट्रिक्स डॉक्टर्स का एक है, जिसमें उसकी बैठक की थी और सभी को ये बताया गया है कि ये बहुत भारत सरकार की ऐसी एडवाइजरी है जिसका पालन करना सबकी जिम्मेदारी है। इसलिए न सिर्फ आप लोग बल्कि नीचे तक आपके जितने भी पीडियाट्रिशियन हैं, बच्चों के जितने भी डॉक्टर हैं, उनको ये कहें कि जो सिरप होता है उसमें लेबल होता है, उसमें लेबल पे लिखा होता है कि 4 साल से कम बच्चों को ये नहीं देना है। यदि कोई ऐसा सिरप आता है जिसमें ये लेबल नहीं है तो ये मानिए कि वो कंपनी सही नहीं है और किसी भी तरीके से उस प्रकार की दवाइयों का उपयोग ना हो, ये सुनिश्चित करना डॉक्टरों की भी जिम्मेदारी है और हमारे जो ड्रग कंट्रोलर हैं, जितने भी हमारे ड्रग इंस्पेक्टर्स हैं, इन सब की जिम्मेदारी है। किस प्रकार की दवाएं यदि किसी मेडिकल शॉप में है तो उसका पता लगाएं, उस पर कानूनी कार्रवाई करें। तो कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप से मरने वाले बच्चों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। छिंदवाड़ा में कफ सिरप से मरने वालों का आंकड़ा अब 17 हो गया है। मामले को लेकर सरकार भी सख्त नजर आ रही है। आज मामले को लेकर क्या कुछ हुआ, इस रिपोर्ट में देखिए। जहरीले कफ सिरप से बच्चों की मौत का आंकड़ा थमने का नाम नहीं ले रहा है। एक बार फिर सीहोर जिले के पिपलिया मीरा में एक 2 साल की मासूम बच्ची ने अपनी जान गंवा दी। झोला छाप डॉक्टर की गलती और जहरीला कफ सिरप दोनों ने मिलकर एक फूल सी हंसती खेलती बच्ची को मौत के घाट उतार दिया। कफ सिरप से बच्चों की मौत का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। अब सिरप से मौत का आंकड़ा बढ़कर 17 हो गया है। कफ सिरप से हो रही मौतों को लेकर सरकार सख्त है। आरोपियों पर एक्शन लेने के साथ ही प्रशासन ने बीमार बच्चों की निगरानी के लिए एक 3 सदस्यों की टीम बनाई है, जो अभिभावकों के साथ संपर्क में रहेंगे और किसी भी तरह की मदद के वक्त तुरंत मदद भेजी जाएगी और जांच पड़ताल की सारी स्वास्थ्य परीक्षण रिपोर्ट प्रशासन को भेजी जाएगी। बच्चों की मौत और जहरीले कफ सिरप पर अलग अलग राज्यों की सरकार एक्शन में है। इसी के मद्देनजर गुजरात में भी आज 2 कंपनियों की कफ सिरप को बैन किया गया। सेफ फार्मा का रिलीफ सिरप और रेंडेक्स फार्मास्यूटिकल्स के सिरप को बैन कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि ये दोनों सिरप सैंपल गुणवत्ता मानकों में फेल हो गए हैं। दोनों सिरप में डाइथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा 0.616% पाई गई, जिसके बाद दोनों कंपनियों को उत्पादन बंद करने के निर्देश दिए गए हैं। इसी के साथ मध्य प्रदेश में जगह जगह फूड और ड्रग विभाग की छापेमारी जारी है। इसी के तहत आज दवा बाजार में मेडिकल स्टोर्स पर छापेमारी की गई और शेफ फार्मा की दवाइयों को जब्त किया गया। इन सभी दवाइयों को विभाग ने जांच के लिए भेजा है। ग्वालियर में भी फूड एंड ड्रग विभाग ने सरकारी और निजी मेडिकल स्टोर्स पर छापेमारी की, लेकिन यहाँ किसी भी स्टोर पर कोल्ड ड्रिंक का स्टॉक नहीं पाया गया। ये अलग अलग सिरप्स आप देख सकते हैं जिनको सील कर दिया गया है और इन्हें अब जांच के लिए भेजा जाएगा और इसके बाद जो रिपोर्ट सामने आएगी उससे पता चलेगा ये सिरप बच्चों के लिए सेफ है या इसमें किसी तरीके के अनसब्सटेंस सॉल्ट मिला है जो हानिकारक हो सकता है। क्योंकि छिंदवाड़ा में यही हुआ
भोपाल में ड्रग्स विभाग की अलग अलग टीमें हैं, अलग अलग ड्रग्स इंस्पेक्टर हैं जो लगातार मेडिकल स्टोर्स पर पहुंच रहे हैं और स्टॉक की जानकारी लेने के साथ साथ ही दवाओं के सैंपल भी तैयार किए जा रहे हैं। कोलरिफ सिरप को लेकर एक तरफ सरकार एक्शन में है तो वहीं दूसरी तरफ इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने गिरफ्तार डॉक्टर प्रवीण सोनी के समर्थन में प्रदर्शन किया। छिंदवाड़ा और बैतूल में आईएमए ने आज हाथों पर काली पट्टी बांधकर कलेक्टर कार्यालय के सामने एसडीएम को ज्ञापन सौंपा। आईएमए के मुताबिक किसी भी दवा का जांच करने का काम डॉक्टर का नहीं है। ऐसे में प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी गलत है। आईएमए मध्य प्रदेश के अध्यक्ष ने एनडीटीवी से बातचीत करते हुए कहा कि पूरे मामले में गलती दवा बनाने वाली कंपनी की है। जो इसके लिए जवाबदार हैं उनको शासन ने पूर्ण रूप से बचत की है, उनकी किसी का ट्रांसफ़र कर दिया और किसी का जो है सस्पेंशन कर दिया। मतलब तुम घर बैठो, जब तक ठीक नहीं हो जाता आराम से बैठना, फिर तुम रिजॉइन कर लेना। जिस डॉक्टर को उन्होंने जेल भेजा है वो कानूनी तौर से तो पूर्ण रूप से सुरक्षित है, इसलिए कि उसके ऊपर ये धाराएं न बनती हैं और न उसके ऊपर इन दोषों का इल्ज़ाम किसी भी तरह से प्रूव हो सकता है। बहरहाल सरकार कफ सिरप से हो रही बच्चों की मौतों पर सख्त है। एक के बाद एक अलग अलग इलाकों में छापेमारी की जा रही है। साथ ही तमाम आरोपियों पर भी एक्शन किया जा रहा है। अब आने वाले समय में देखना होगा कि प्रशासन मामले को लेकर आगे क्या कुछ करती है। ब्यूरो रिपोर्ट, एनडीटीवी, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़।